इस तरह का मसला अगर आपके साथ पेश आ जाए तो कोशिश करें कि लंबा स्लो गाड़ी को ना मारें। अगर आप लंबा स्लो मारेंगे गाड़ी तो बैटरी बैठ जाएगी और आपकी गाड़ी बिल्कुल स्टार्ट नहीं होगी, आपको काफ़ी परेशानी, लंबा काम लग जाएगा फिर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं निसार खान और आप देख रहे हैं कार टिप्स टीवी। अच्छा नाज़रीन, ये गाड़ी इन्होंने सर्विस करवाई थी। सर्विस करवाने के बाद गाड़ी इन्होंने काफ़ी लंबे स्लो मारा लेकिन स्टार्ट नहीं हो रही है ना। अब सर्विस करवाने के बाद गाड़ी में ऐसा क्या मसला हो जाता है कि गाड़ी स्टार्ट नहीं होती? पहले तो आप इंजन को कोशिश करें कि पानी ना मारा करें ज़्यादा, तो ज़्यादा पानी मारने की वजह से ये मसला आ जाता है। तो आइए देखते हैं इसमें अभी मसला क्या हुआ है। अगर आपके साथ इस तरह का मसला पेश आ जाए तो क्या करना चाहिए। ये देखें, अभी मैं इसको ये चीज़ चेक करूँगा। सबसे पहले जैसे कि मैंने स्विच ऑन किया, इसको पानी लगा हुआ है। अरे बस अभी देखें यहाँ पर इसमें करंट जो है वो कम आ रहा है नमी की वजह से। ये देखें इसमें तार में करंट में चेक करूँ आ रहा है, इसका मतलब करंट ठीक है, स्विच का करंट आ रहा है यहाँ से यहाँ तक। तो यहाँ पर मैं अभी इसमें ये मसला कहाँ पर है, ये पॉइंट के अंदर है। तो ब्रेकर पॉइंट इसका मैं खोल के साफ़ करके लगाऊंगा, इंशाल्लाह गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। अभी देखता हूँ खोल के मैं इसको। अभी इसका ब्रेकर पॉइंट है, यहाँ पर मैंने इसकी ये जगह बराबर कर दिया। आप टॉप गियर लगा के चौथा गियर लगा के गाड़ी को धक्के से भी कर सकते हैं, मैंने पाने से किया इसका गैप। अब ये साफ़ करके इसका गैप बराबर करेंगे, गैप भी नहीं है इसमें। अच्छा ये देखें यहाँ पर इसमें नमी आ जाती है। अभी ज़रा साफ़ करते हैं, इसको गैप भी देते हैं तो इसमें नमी भी आ जाती है। और इसकी जो रजिस्टर लगी हुई है कोयल के साथ, बाज़ दफ़ा इसके अंदर स्प्रिंग में पानी आ जाता है तो करंट कम हो जाता है। तो इसका तो गैप भी फ़र्क था और नमी भी आई हुई है। अभी इसको साफ़ करते हैं, ब्रेकर पॉइंट को करते हैं। अच्छा तो नाज़रीन देखें, इसको मैं अभी लगा रहा हूँ। इसका ये सुराख है, यहाँ बराबर करना है नीचे, तो लगा के चेक करते हैं कि स्टार्ट होती है। लगाने का ये तरीका है, ये इसकी जो 3 कट बने हुए हैं, कट बराबर करना होता है यहाँ पर, और यहाँ पर ग्रीस भी लगानी चाहिए इसको यहाँ पर। तो मैं इसको बराबर करता हूँ यहाँ पर, क्योंकि बाद में चौरस पेच लगे होते हैं, ओरिजिनल दूसरे होते हैं, एक सीधा पेचकस भी है। यहाँ पर इसके जो पेच टाइट करने के बाद ये गैप देना है। जैसे देखें, ये देखें, ये यहाँ पर आपको नज़र आ रहा होगा, यहाँ पर ये देखें, इसमें गैप आना चाहिए। एक जो बिज़नेस कार्ड होता है, बिज़नेस कार्ड जितना यहाँ पर गैप आना चाहिए। ये देखें, अब ये मैंने गैप दे दिया। टॉप गियर लगा के गाड़ी को आगे पीछे धक्का लगाएंगे ना, ये यहाँ पर लग जाएगी तार, तो गाड़ी जो कि इंजन घूमेगा फिर चौथे गियर में, टॉप गियर। और उसके बाद इसका ये जो मैंने नट खोला था थोड़ा घूम रहा है, हाथ रखूँगा ताकि ये टाइट हो जाए। हर किसी का नहीं घूमता, इसका घूम रहा है। अभी इसका रूटर ऊपर लगाता हूँ। ये देखिए इसमें भी नमी आई हुई है यहाँ पर। अभी ये भी लगाते हैं और उसके बाद हम सल्फ मार के चेक करेंगे इसकी ये जो सेंटर वाली वायर है इसमें करंट। मारो बस। अब देखें यहाँ पर इसको मैं डायरेक्ट करूँगा, इसकी जो रजिस्टर लगी हुई है इसको यहाँ से ये करंट ये 12 वोल्ट होता है, करंट लगता नहीं है, ठीक है। यहाँ से पेचकस की मदद से मैं इसको फिर देखूँगा करंट तेज़ आ रहा है या नहीं आ रहा। मारो, अभी करंट आने लग गया। बस ये देखें अब करंट तेज़ आ रहा है। इसको मैंने डायरेक्ट किया, मारो, देखो अब आ रहा है। बस अब ये आप इसकी वजह बताता हूँ। यहाँ पर देखें, हर गाड़ी में एक ये ज़रूरी काम है। यहाँ पर ये पेट्रोल गाड़ी, कार्बोरेटर वाली मेहरान और बुलान जितनी भी गाड़ियाँ, यहाँ पर एक वापसी का सल्फ के साथ से करंट लगा होता है। अब ये जो करंट है हमें चाहिए वापसी के लिए, स्टार्टिंग के लिए जो है ना वापस यहाँ पर लगता है, ठीक है, रजिस्टर की इस तरफ। अगर उस तरफ लगाएंगे तो फिर भी करंट कमज़ोर हो जाएगा। इसमें लगा ही हुआ नहीं है, जिस वजह से ये ज़्यादा प्रॉब्लम आई है, क्योंकि इसके अंदर पानी चला गया है स्प्रिंग के अंदर। स्प्रिंग जो है इसकी करंट जो कम दे रहा है। अब स्टार्ट करने के लिए हमें इसको डायरेक्ट करना पड़ेगा। डायरेक्ट मैं कैसे करता हूँ, ये देखें यहाँ पर इसको रखूँगा ऐसे, इसके साथ ना टच हो लोहे के साथ, ये 2 जो ऊपर नट हैं इसके साथ टच हो तो कोई मसला नहीं। मारो चलो, सबर। यहाँ पर भी पानी, इन तारों को आप खोल के साफ़ करें। अभी मैं यहाँ पर हवा मरवा लें, अगर हवा यहाँ को पानी टिक जाता है अंदर इसमें, तो मैं आपको दिखा दूँ। देखें अभी यहाँ पर मैं इसको खुशक कर रहा हूँ, क्योंकि इस पूरी वायर के अंदर पानी है, सारा पानी निकल रहा है। पानी की वजह से ये स्पार्क दे रही है। तो वीडियो को लाइक शेयर लाजमी करें। जो पेज पर लोग नहीं हो पेज को फॉलो कर लें, तो पेज को लाइक भी करें ताकि इस तरह की मज़ीद आपकी वीडियो आती रहें, ताकि इस तरह की मालूमात आपके पास आती रहें, इल्म है जो आप सीख सकें। तो क्योंकि मैं यहाँ पर भी इसको कपड़ा डाल के अंदर थोड़ा सा खुशक करूँगा प्लग को, क्योंकि यहाँ पर पानी है सारा अंदर। तो ये जब भी पानी आप लगाते हैं गाड़ी को तो इस तरह के मसले आ जाते हैं। जो पैसे मैंने पहले 2 मसले आपको बताए वो भी लाते हैं। ये देखें, ये सारा कपड़ा पानी से भरा हुआ आया, क्योंकि इसके प्लग के अंदर यहाँ पर पानी है।
देखें यहाँ पर अंदर भी, कप के अंदर भी बाद दफ़ा ये रिंग नहीं होता, या ये ऊपर ये चीज़ नहीं लगी होती, ठीक है, ये कप, तो यहाँ पर भी नमी चली जाती है। तो अंदर से भी बिल्कुल खुशक करें, जैसे पॉइंट को मैंने खोल के साफ़ किया। अगर आप पॉइंट आपके पास खोलने वाला कोई सिस्टम नहीं है तो अंदर कपड़े से खुशक करें बिल्कुल ये तारों को यहाँ से। और फिर यहाँ पर वापसी वाला करंट नहीं लगा तो यहाँ से डायरेक्ट करना पड़ता है, बाज़ दफ़ा ये करने से भी स्टार्ट हो जाती है जल्दी। ये चेक करते, स्टार्ट करो। इस तरह का मसला अगर आपके साथ पेश आ जाए तो कोशिश करें कि लंबा स्लो गाड़ी को ना मारें। अगर आप लंबा स्लो मारेंगे गाड़ी तो बैटरी बैठ जाएगी और आपकी गाड़ी बिल्कुल स्टार्ट नहीं होगी, आपको काफ़ी परेशानी, लंबा काम लग जाएगा फिर। तो सल्फ ना मारें, कोशिश करें ये वायरिंग टायरें वगैरह निकाल के उनको खुशक करें। मेरान बुलान कोई भी पेट्रोल गाड़ी है जिसमें प्लग वायर लगी होती है, चाहे उसमें यूरो है या शादी कार्बोरेटर वाली है, सब में इस तरह का है कि मसला पेश आता है, ठीक है। पानी अगर कोयलों में चला जाए, जो दूसरी कोयलों वाली होती है उनमें कोयलों में पानी चला जाता है ऊपर से, तो उनको निकाल के खुशक करें, कपड़े की मदद से खुशक करें। बिल्कुल जब गाड़ी खुशक हो जाए तो उसको सलो मारें, इंशाल्लाह स्टार्ट हो जाएगी। तो लंबे सलो मारे, गाड़ी की बैटरी डाउन ना करें ताकि आपको मज़ीद परेशानी का सामना ना करना पड़े। तो ये इन्फॉर्मेशन थी, जैसे जैसे मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप बताया, इस तरह करके आप अपनी गाड़ी खुद स्टार्ट कर सकते हैं अगर कहीं पानी की गाड़ी लग जाए या इस तरह सा पानी चला जाए गाड़ी में। बहुत शुक्रिया, वीडियो को लाइक शेयर लाजमी करें।